बॉडी के सिलोम के आधार पर एनिमल दो पार्ट में बट गया। एक हो गया सिलोमेट जिसमें बॉडी कैविटी पाई जाएगी, दूसरा हो गया एसिलोमेट जिसमें बॉडी कैविटी नहीं पाई जाएगी। तो इसमें हो गया फाइलम पोरीफेरा, सिलेंटनिडेरिया या सिलेंट्रेटा और प्लेटीहेल्मिंथ, ये सारे के सारे एसिलोमेट है। अब आइए आप सिलोमेट, सिलोमेट एनिमल को हम दो पार्ट से बांटते हैं, एक को कहते हैं स्यूडोसिलोमेट, दूसरे को कहते हैं ट्रू सिलोमेट। जो स्यूडोसिलोमेट है उसमें बॉडी कैविटी के अंदर पेरिटोनियम की लाइनिंग नहीं होगी और यह जो सिलोम है ये डेवलप्स करता है ब्लास्टोसिल से। ब्लास्टोसिल, अगर ब्लास्टोसिल से सिलोम का डेवलपमेंट हो रहा है तो वह जो सिलोम कहलाएगा उसको कहेंगे, वह जो सिलोम होगा कैसा होगा, झूठा होगा, फॉल्स सिलोम होगा, और जिस एनिमल में पाया जाएगा उसको हम कहेंगे स्यूडोसिलोमेट एनिमल। ट्रू सिलोमेट दो तरीके का, सीजोसिलोम मेजोडर्मल ओरिजिन का होता है और इसके तीन एग्जाम्पल है, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का। वहीं पर एंट्रोसिलोम जो होता है वो उसमें दो एग्जाम्पल है, इकाइनोडर्माटा एंड कॉर्डेटा, और इसका जो डेवलपमेंट होता है वो किससे होता है, आर्केंट्रॉन से होता है।